हम बाबा से मिला देते हैं आप लोग से। सबसे पहले से बाबा का आपका नाम जानना चाहते हैं। बाबा आपका क्या नाम है? हमारा नाम शंभू कुशवाहा। आपका घर कहाँ है? हमारा घर लाहन शहर से 10 किलोमीटर पश्चिम 0 माइल जयपुर, धनगढ़ी नगर पालिका, वार्ड नंबर 4। मतलब नेपाल में पढ़ते हैं आप? हाँ। तो गाइस देख सकते हैं बाबा हमारे नेपाल के हैं और हमारे इंडिया में बस नेपाल से 2-3 किलोमीटर की दूरी पर यहाँ पे बहुत अच्छा विश्वकर्मा बाबा का एक बहुत अच्छा सुंदर सा मंदिर बनाया गया है। वहीं पर बाबा रहते हैं और ये बाबा का ये बांसुरी जो आप दिख रहे हैं आपको हाथ में, ये बहुत अच्छा बजाते हैं। तो हम 2-3 रोज पहले आए हुए थे तो यहाँ बाबा को देखे थे बजाते हुए, तो आप लोग को सोचे कि हम अपना भी दर्शक को दिखाएंगे कि बाबा कैसे बजाते हैं। अगर आप लोग भी पसंद आएंगे गाइस तो आप लोग ज़रूर शेयर करिएगा और ज़रूर लाइक करिएगा और बाबा को सपोर्ट करिएगा। तो बाबा से पहले कुछ धुन सुनते हैं, फिर मिलते हैं आप लोग से, आगे बात करते हैं। बाबा आप कुछ धुन सुनाइए तो अच्छा सा। एकदम सबसे पहले हम तो जो नाथ पंथ का है, अच्छा, हम शंभू नाथ, हम मैंने नाथ पंथ का है। हमारा नानी ने हमें मांग के लाया है शंभू नाथ से। शंभू नाथ से? अच्छा, शंभू नाथ से। हर हर महादेव। आजकल सावन का मौसम भी है। हर हर महादेव। आप लोग गाइस सुनिए बाबा का धुन। गाइस आप लोग को जरूर आनंद आ रहा होगा, हम ऐसा उम्मीद करते हैं। कितना प्यारा धुन बजा रहा है दोस्तों, हमारा दिल को बहुत छू चुका है। उम्मीद करते हैं आप लोग को जरूर दिल का कुछ, जरूर ही आप लोग को दिल का पास गहराई में जरूर ये आवाज़ पहुंचा होगा।